Class 7th, subject General Science. And students, I hope you are all well at your home. May God bless you all. Today, our topic is about the respiration in other organism. बच्चों, हम पहले भी ये टॉपिक पढ़ रहे थे, तो आज हमने जो हमारा सब टॉपिक है, दैट्स अ ब्रीदिंग इन अदर एनिमल्स. As you all know about the breathing means inhalation of rich inhalation of the oxygen and exhalation of the carbon dioxide. उसको हम ब्रीदिंग बोलते हैं. तो जैसे डिफरेंट एनिमल्स हैं, एनिमल्स लाइक एलिफेंट, लॉयंस, कैट्स, डॉग्स, इनमें क्या होते हैं, दे रिस्पायर थ्रू द लंग्स जस्ट लाइक ए ह्यूमन बींग्स. जैसे ह्यूमन बींग्स रिस्पायर करते हैं थ्रू लंग्स, तो ये एनिमल्स, एलिफेंट्स, लॉयंस, कैट, डॉग्स, ये भी रिस्पायर करते हैं थ्रू द लंग्स. तो अब हमने पढ़ना है रिस्पायरेशन इन कॉकरोच. जो कॉकरोच कैसे रिस्पायर करते हैं, दे हैव द स्मॉल ओपनिंग ऑन द साइड्स ऑफ देयर बॉडी. अगर आप अपनी बुक पे देखोगे तो बुक पे आप कॉकरोच की पिक देखोगे, कॉकरोच की डायग्राम देखोगे, तो कॉकरोच की जो बॉडी होती है उसकी साइड्स पे एक ओपनिंग्स होती हैं, छोटी छोटी ओपनिंग्स. दीज ओपनिंग्स आर कॉल्ड एज ए स्पायरकल्स एंड द गैसेज एक्सचेंज टेक्स प्लेस थ्रू दीज स्पायरकल्स. तो कॉकरोच में रिस्पायरेशन क्या होती है, कैसे होती है? रिस्पायरेशन मीन्स एक्सचेंज ऑफ द गैसिंग, एक्सचेंज ऑफ द गैसेज. तो कैसे होती है? थ्रू दीज स्पायरकल्स, एंड दीज आर द स्मॉल ओपनिंग्स ऑन द साइड्स ऑफ द बॉडी ऑफ द कॉकरोच. अगर हम अदर इंसेक्ट्स की बात करें, अदर इंसेक्ट्स हैव द नेटवर्क ऑफ द ट्यूब्स कॉल्ड एज अ ट्रैकिया. अगर हम दूसरे इंसेक्ट्स की बात करें तो उनमें क्या होती है, छोटी छोटी ट्यूब्स होती हैं, इनके बहुत सारी ट्यूब्स होती है जिनको हम क्या बोलते हैं, ट्रैकिया. तो वो कैसे रिस्पायरेशन करते हैं, उनमें गैस एक्सचेंज कैसे होता है, दे टेक प्लेस थ्रू दिस ऑर्गन कॉल्ड एज अ ट्रैकिया. अगर हम अर्थवर्म की बात करें तो अर्थवर्म में ब्रीदिंग कैसे होती है? अर्थवर्म में क्या होती है, दे ब्रीथ थ्रू देयर मॉइस्टी स्किन. आपको पता है, आपने देखी जैसे उसकी स्लिमी स्किन होती है, बहुत ही मॉइस्टी स्किन होती है. तो अर्थवर्म जो गैसेस एक्सचेंज है, तो अर्थवर्म से कहाँ कैसे होते हैं? थ्रू दिस मॉइस्टी एक्सचेंज से वो एक्सपायरी करती है. अगर हम फ्रॉग की बात करें तो जो फ्रॉग है, दे हैव द पेयर ऑफ लंग्स जस्ट लाइक ए ह्यूमन बींग्स. उनमें भी क्या होते हैं, पेयर ऑफ लंग्स होते हैं, जैसे ह्यूमन बींग्स में होते हैं. तो ये रिस्पायर कहाँ कैसे करते हैं? इन लंग्स से. तो ये मॉइस्चर स्किन, उनकी जो स्किन होती है वो उससे भी रिस्पायर करते हैं, यानी कि फ्रॉग लंग से भी रिस्पायर करती है और स्किन से भी रिस्पायर करते हैं. अगर हम अंडर वाटर ऑर्गेनिजम्स की बात करें जो पानी में रहते हैं जैसे लाइक ए फिशेस, तो फिशेस की अगर आप बात करें तो फिशेस को क्या होती है, गिल्स होती हैं. अगर आप फिश की डायग्राम आपको पता है, तो गिल्स क्या होते हैं, दीज आर द आउट ग्रोथ प्रोजेक्शंस. तो गैस एक्सचेंज कहाँ से? आउट ग्रोथ लाइक प्रोजेक्शन थोड़ी अगर तो आउट ग्रोथ प्रोजेक्शन से ये क्या लेती है, ये जो गिल्स होते हैं, तो इससे ये क्या करती है, ये रिस्पायर करती है. तो प्लांट्स में जो प्लांट्स होते हैं, दे आल्सो रिस्पायर जस्ट लाइक ए अदर ऑर्गेनिज्म. प्लांट्स भी रिस्पायर करते हैं. ये दे आल्सो टेक द ऑक्सीजन रिच एयर एंड गिव आउट द कार्बन डाइऑक्साइड. ये भी कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं और ऑक्सीजन लेते हैं. तो अगर हम प्लांट सेल्स की बात करें तो प्लांट सेल का हर एक जो प्लांट है उसका हर एक जो सेल होता है, दे टेक द ऑक्सीजन. वो हर एक सेल क्या करता है, ऑक्सीजन लेता है. और ये जो सेल्स होते हैं ये यूज़ करते हैं ऑक्सीजन टू ब्रेक डाउन द ग्लूकोज एंड गिव आउट द कार्बन डाइऑक्साइड. वो ब्रेक डाउन करते हैं, ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं. प्लांट्स ईच पार्ट टेक द ऑक्सीजन इंडिपेंडेंटली फ्रॉम द एयर. अगर हम प्लांट की बात करें तो हर एक प्लांट का पार्ट जो होता है, चाहे वो रूट हो, स्टेम हो, लीव्स की बात करें, तो वो क्या करते हैं, इंडिपेंडेंटली दे टेक द ऑक्सीजन फ्रॉम द एयर. ठीक है, और क्या देता है, कार्बन डाइऑक्साइड देता है. हाँ, तो रूट सेल्स की बात करें तो रूट सेल्स में दे आल्सो नीड ऑक्सीजन. अगर रूट सेल्स की बात करें तो वो भी क्या लेते हैं, दे आल्सो नीड द ऑक्सीजन. क्यों लेते हैं ऑक्सीजन? टू जनरेट द एनर्जी. इससे उनके जब वो ऑक्सीजन लेते हैं तो उनमें क्या आ जाती है, एनर्जी आ जाती है. तो आपको पता है जैसे प्लांट्स कैसे लेते हैं ऑक्सीजन, दे टेक द ऑक्सीजन फ्रॉम द, जैसे अपने प्रीवियस चैप्टर में भी पढ़ा, दे हैव द लीव्स and the leaves have the small pores called as the tiny pores. These are called the stomata. तो गैसेज एक्सचेंज टेक्स प्लेस टू दीज स्टोमेटा. तो होप बच्चों आपको ये रिस्पायरेशन अच्छी तरह से समझ आया होगा. दीज आर द डिफरेंट वेज ऑफ द ब्रीदिंग इन डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स. तो इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा कि जो रिस्पायरेशन है ये क्या है, दिस इज अ
vital biological process. All the organism need to respire to get energy needed for the survival. हर एक जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, चाहे कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, प्लांट्स हो, इंसेक्ट्स हो, एनिमल्स हो, ह्यूमन बींग्स हो, तो हर एक ऑर्गेनिज्म जो है वो नीड करता है क्या, क्या करता है, दे नीड रिस्पायरेशन टू गेट एनर्जी। यानी कि वो रिस्पायरेशन करते हैं, उनमें रिस्पायरेशन होती है, उनको एनर्जी मिलती है, और ये एनर्जी किसके लिए होती है, फॉर देयर सर्वाइवल। तो होप आपको समझ आएगा। थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे।